बार की बात है। एक छोटे से गांव में एक दयालु किसान और उसकी पत्नी रहते थे। उनका एक सुंदर बच्चा था जिसे वे बहुत प्यार करते थे। अपने अनमोल बच्चे की रक्षा के लिए किसान एक पालतू नेवला घर ले आया। एक वफादार और बहादुर जानवर जो सांप जैसे खतरनाक प्राणियों से घरों को सुरक्षित रखने के लिए जाना जाता है। किसान की पत्नी शुरू में नेवले को बच्चे के साथ अकेला छोड़ने को लेकर चिंतित थी। क्या होगा अगर ये हमारे बच्चे को नुकसान पहुंचाए? वह आश्चर्यचकित हुई, लेकिन किसान ने उसे आश्वस्त करते हुए कहा, नेवला एक दयालु प्राणी है और वह हमारे बच्चे की रक्षा करेगा। मुझ पर विश्वास करो। एक धूप भरी सुबह किसान और उसकी पत्नी को बच्चे को घर पर छोड़कर बाजार जाना पड़ा। सोते हुए शिशु की देखभाल के लिए नेवला वहीं रुक गया। जब वे दूर थे, एक भयंकर कोबरा घर में घुस आया और सीधे बच्चे के पालने की ओर बढ़ गया। सतर्क नेवले ने खतरे को देखा और तुरंत कोबरा पर हमला कर दिया। एक भयंकर युद्ध के बाद बहादुर नेवला कोबरा को मारने में कामयाब रहा और बच्चे को नुकसान से बचाया। जब किसान और उसकी पत्नी घर लौटे, तो नेवला उनका स्वागत करने के लिए दौड़ा। उसका फर कोबरा के खून से सना हुआ था। ये देखकर किसान की पत्नी घबरा गई। अरे नहीं, नेवले ने हमारे बच्चे को नुकसान पहुंचाया है। वह स्थिति को गलत समझकर रो पड़ी। डर और गुस्से में उसने एक छड़ी उठाई और नेवले पर वार किया, जिससे वह घायल होकर भ्रमित होकर जमीन पर गिर पड़ा। अंदर भागते हुए उसने पाया कि उसका बच्चा सुरक्षित और स्वस्थ है, पालने में शांति से सो रहा है, पास में मरा हुआ कोबरा है। अपनी गंभीर गलती का एहसास करते हुए वह घायल नेवले के पास घुटनों के बल बैठ गई। उसकी आंखों में आंसू भर आए। आपने मेरे बच्चे को बचा लिया, वह फुसफुसाई। मुझे आप पर संदेह करने के लिए बहुत खेद है। किसान ने धीरे से नेवले को अपनी बाहों में ले लिया और उसके घावों की देखभाल की। उन्होंने धीरे से कहा, हमें पूरी कहानी समझे बिना किसी नतीजे पर नहीं पहुंचना चाहिए। उस दिन से नेवला ठीक हो गया और किसान के परिवार के साथ रहना जारी रखा। उनकी असीम कृतज्ञता और प्यार प्राप्त किया। किसान की पत्नी ने विश्वास और कार्य करने से पहले समझ के महत्व के बारे में एक मूल्यवान सबक सीखा, एक ऐसा सबक जिसे वह कभी नहीं भूलेगी। और इसलिए वे सभी अपने वफादार और बहादुर दोस्त नेवले के प्रति आभारी होकर हमेशा खुशी से रहने लगे।